कि जैसे कोई नया आदमी पशुपालन में आता है तो उनको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए पशु खरीदते वक्त, भाई क्या देखे वो, कैसा पशु लेना चाहिए, कितनी कीमत तक का लेना चाहिए शुरू में, कोई भी आदमी हो उसको? भाई पशु का एक तो धन देखा जाए। अच्छा जी। सींग पूछते आगे पाछे लोटी छोटी दे थन थाना देखा जाए। जी जी। है और फिर उसकी कीमत पूछनी पड़े जी जी। कि कितनी कीमत उठे है। उसके बजाय फिर बाजार देखना पड़े, बागा बाजार में किस हिसाब से चल रहा है पशु। कच्चे ठाण पे पक्का बाजार में अंतर रह गया है। अच्छा जी। आया फिर उसकी धार पसा के थन में गड़बड़ हो